जी अस्सलाम वालेकुम। गाड़ी है टोयोटा एवलॉन। इसमें प्रॉब्लम थी जी, कस्टमर की कंप्लेन थी, आवाज़ आती है। जब गाड़ी हमारे पास आई है तो इसमें चिक चिक की आवाज़ आ रही थी, कभी आती थी कभी नहीं थी आ रही। ठीक है, तो इसमें जो प्रॉब्लम निकली है वो मैं आपको दिखाता हूँ। कस्टमर ने देखें जी ये चेंज करवाया, कह रहा है मसला वहीं का वहीं है। तो फॉल्ट क्या निकला है, इसका ये क्लच वाला जनरेटर है। ठीक है, इसके अंदर से आवाज़ आ रही है, थोड़ा घुमाओ घुमाओ। ये वाली आवाज़ आ रही थी, बेल्ट उतार के हमने देखा तो इसमें आवाज़ आ रही थी। इसको आप तब्दील करते हैं और देखते हैं। तो गाड़ी स्टार्ट है तो जो पहले साउंड आ रहा था वो अब नहीं आ रहा है। ठीक है, ये देखें, तो ये इसका पुराना वाला है, ये देखें।